उल्हासनगर महानगरपालिकेने सुरू केलेले मल्टीस्पेशलिस्ट हॉस्पिटल सदर जे हॉस्पिटल हे महारळगाव येथील आहे उल्हासनगरमध्ये सुरू केलेले हे निशुल्क असे हॉस्पिटल आहे तिथले कुठल्याही प्रकारचा हा दर घेतला जात नाही फ्री ऑफ चार्ज तिथे रुग्णालयाला सेवा दिली जाते याच रुग्णालयामध्ये कार्यरत असलेला सुरक्षा रक्षक राजू धतावकर याने पगार न मिळाल्याच्या कारणामुळे आत्महत्या केली होती आणि त्यानंतर मोठा गदारोळ झाला महानगरपालिकेचे कार्य अधिकारी म्हणा कर्मचारी म्हणा यांच्यामध्ये वेगळा मेसेज देखील गेला होता त्याच्यानंतर भारत याची चर्चा झाली की पगार न मिळाल्यामुळे सदर ज्या सुरक्षा रक्षकाने आत्महत्या केली परंतु याच्यानंतर पडसाद उमटल्यानंतर याच हॉस्पिटलचे जे सर्वे सर्व आहेत आणि ते सत्तेमध्ये असलेल्या देखील राजकारण्या लोकांचे एकदम जवळचे असे संचित डॉक्टर संचित पॉल संचित पॉल यांना यांना त्या सुरक्षा रक्षकाच्या नातेवाईकांना तीन लाख रुपये एक मानवतेच्या माध्यमातून त्यांना ते मदत देखील केली परंतु त्याने त्याच्यानंतर पत्रकार परिषद घेऊन सांगितले की कशाप्रकारे हा जो घटनाक्रम होता तो वेगळ्या प्रकारे होता त्याला पगार न मिळाल्यामुळे त्याने आत्महत्या आत्महत्या केली, केली नव्हती तर त्याने काही लोकांकडून कर्ज घेतले होते आणि ते कर्ज घेतल्यामुळे त्याच्यावर सातत्याने ते कर्ज जे सर सावकार्य होते ते सातत्याने त्याच्यावरती दबाव तंत्राचा वापर करत होते आणि ते त्या सदर त्याच हॉस्पिटलमध्ये सातत्याने येत जात होते त्याच्यामुळे तो गेली एक महिना झालं कामावरच नव्हता त्यामुळे त्याचा पगार हा

अगर वो काम बोलने से उसको लगता है कि उसको अपना प्रोटोकॉल से बाहर काम बोला गया है वो काम उसको नहीं बनेगा लिखने को या मैनेजमेंट में बोला कैसे है मैं छोड़ के चला जाऊंगा देख लूंगा तो वो उसका डिसीजन है हमने किसी को टर्मिनेट किया नहीं सर आपने जैसे कहा कि उसने प्राइवेट लोन लिया था और उन लोगों ने उससे डेट लाइन दिया था जिसके बाद उसने यहाँ पे आना बंद किया तो वो बंदा कौन है जिनसे उन्होंने लोन लिया था ये हमें सूत्रों से पता चला है

जिम्मेदार कोण है वो आदमी को पकड़ा जाए ना की एक हॉस्पिटल को कुसूरवार बनाया जाए जो एक ऐसा कांसेप्ट महाराष्ट्र में लेके आया जिसमें हर गरीब मिडिल क्लास को फ्री ट्रीटमेंट मिले ये जो एक चल रहा है मैं आपको अभी बताना चाहता हूं कि दूसरा मुद्दा एक कैंप त्याचप्रमाणे त्यांनी देखील हे देखील सांगितलं की उल्हासनगर शहरामध्ये असे काही मेडिकल माफिया आहेत की जे त्यांच्यावरती दबाव तंत्राचा वापर करतात सदर जे हॉस्पिटल आहे फ्री असल्यामुळे ते न चालू देण्यासाठी अनेक प्रकारचे अनेक प्रकार ये जो एक चल रहा है मैं आपको भी बताना चाहता हूँ कि दूसरा मुद्दा एक कैंपेन चल रहा है इस हॉस्पिटल को बंद करवाने के लिए लोग लोग कुछ लोगों को रहा है कि फ्री ट्रीटमेंट कैसे दिया जा रहा है गरीबों को कौन है वो लोग मैं बता दो तो आपको आने दीजिए कुछ एक एक ग्रुप बन चुका है जिनका पहले दिन से आज से नहीं जब से हॉस्पिटल बन रहा था घुम्हा आते थे मेरे वर्कर को मार के जाते थे हॉस्पिटल में काम क्यों कर रहा है मार के चले जाते थे इधर सिर्फ वर्कर को नहीं पेशेंट के रिलेटिव को दोहरा के मारते थे गेट के सामने इधर पेशेंट लेके क्यों ने फीमेल स्टाफ इधर है जान पूछ के तो दारू की दुकान के सामने रोक के दारू पीते हैं इनको छेड़ते हैं फीमेल स्टाफ बंद करते नर्सिंग स्टाफ आना हॉस्पिटल में मेरे पेशेंट लोग आना पेशेंट लो आना बंद करते गरीब लोग कि भाई हमें इधर मारा जाता है ये जो सुन रहे थे बोल रही थी ये जो बना दिया ना ये कल्चर देखिए एक लॉबी बन गया है जिनका काम है फ्री और फ्री ट्रीटमेंट नहीं होना चाहिए फ्री ट्रीटमेंट मिलेगा ना तो बहुत लोगों का बिजनेस बंद होगा फ्री ट्रीटमेंट बंद करवा दो यहाँ जो ये फ्री में सिटी स्कैन हो रहा है फ्री में सोनोग्राफी होता है फ्री में एक्सरे फ्री में इसी ब्लड टेस्ट होता है नहीं होना चाहिए फ्री में क्योंकि इससे बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है फिर आप फ्री कर रहे हो ठीक है टेस्ट फ्री कर दिया अब तो ट्रीटमेंट भी फ्री कर रहे हो और ट्रीटमेंट में सिर्फ ज्यादा ट्रीटमेंट नहीं तो आप तो सब ट्रीट कर रहे हो आप अपेंडिक्स भी कर रहे हो फिस्टुला भी कर रहे हो आप एनजियोप्लास्टी भी कर रहे हो आप स्ट्रोक का भी ट्रीटमेंट फ्री में दे रहे हो आप फाइन का भी कर रहे हो आप घुटना भी रिप्लेस करके दे रहे हो ऐसा पेशेंट है मेरे पास जिसने बोला मैं जिंदगी में कभी नहीं सोचा रहूंगा वो पेशेंट खराब होकर हॉस्पिटल से प्रणाम करके यह कुछ लोगों को हजम नहीं हो रहा है उसका मैं मेर, मेरे पास बहुत सारे अभी कल रात का इंसिडेंट है मेरे सिक्योरिटी कॉन्ट्रेक्ट वाले सिक्योरिटी गार्ड को, को रात को आके धमका के गया तुम लोग इधर क्यों काम करो निकलो ऐसे आए दिन हो रहा है मेरे स्टाफ को मारा जा रहा है अक्षय के ऊपर एक बार कुछ तीन चार गुंडों ने रास्ते में पकड़ लिया इसको एक कोऑर्डिनेटर है ऐसा चल रहा है मतलब अगर उल्हासनगर की ये जो कुछ कम्युनिटी है जो खुद तो ब्रिज कंडी जस्त में ट्रीटमेंट लेते हैं बाकी नहीं चाहते कि गरीब लोग एक ब्रिज कंडी जस्त जैसा ट्रीटमेंट में फ्री में ले वो नहीं चाहते वो चाहते हम लेंगे गरीब लोग ना ले ऐसा लोगों को सपोर्ट करने के लिए बहुत लोग जमा हो रहे हैं परंतु सत्तेमध्ये असलेली लोक राजकारणाऱ्या लोकांशी त्यांची जवळीक अनेक ठिकाणी त्यांचे मल्टीनॅशनल जे मल्टी स्पेशल हॉस्पिटल्स आहेत असे असूनही त्यांच्यावर दबाव तंत्राचा वापर केला जातो त्यांच्या सुरक्षा त्यांचे जे सुरक्षा रक्षक आहेत त्यांना किंवा त्यांच्या कर्मचाऱ्यांना धमक्या दिल्या जातात हा जो प्रकार त्यांनी सांगितलेला आहे तो कितपत सत्य आहे याची देखील पडताळणी करणे अत्यंत गरजेचं आहे कारण की अनेक का अशा गाराणे आणि अनेक अशा अडचणी देखील त्या हॉस्पिटलमध्ये देखील अनेकांनी बोलून दाखवलेले आहेत की प्रकारे तिथे पैशांची मागणी केली जाते अर्धवट ऑप अर्धवट उपचार केला जातो मग नंतर परत पैसे घेतले असे अनेक काही कारणं देखील ही उघडकीस यानंतर आलेली आहेत परंतु डॉक्टर पाल पॉल यांनी साजूपणाचा आव आणून काही पत्रकारांना घेऊन त्यांनी पत्रकार परिषद घेतली आणि आपलं मत मांडलं त्यांनी सांगितलं की अनेक भू अनेक मेडिकल माफी आहेत

उनको अपनी जान का डर है ऐसा धमका है उल्लासनगर जगह है चाकू निकल गए वो लोग मुझे दूसरा ढूंढा पड़ा समझिए ना साबंध संबंध सीएम साहब के साथ काफी करीब रहे हैं उद्घाटन के समय में भी जो है आपसे वो हर चीजों की इजाजत लेते आ रहे थे तो आप जो इतनी बड़ी चीज कह रहे हैं तो क्या ये सब चीजें इनके सामने विफल थी क्या मैं, मैं आपको एक ही सर मैं आपको एक ही चीज बताऊंगा आज अगर ये हॉस्पिटल चल रहा है ना वो उन्हीं वो उनका सपोर्ट है बोल के वो चाहते थे उल्लासनगर में फ्री हॉस्पिटल हो बोल के हुआ नहीं तो मेरी जगह पे कोई दूसरा बंदा होता था ना वो भाग जाता था ऐसे टॉर्चर में से मैं क्या चाहता हूँ देखिए आप मीडिया बंद लोग हैं आप लोग मैं, मैं आप लोगों में से सिक्सटी सेवेंटी परसेंट लोगों के रिश्तेदार नाते भाई मेरे पास ही फ्री ट्रीटमेंट लेने आएंगे मैं आपको बता दू कुछ बीमारी के रहा तो बिकॉज मनी मन में आपको पता है और कुछ दिनों में आपको दिखेगा भी कि यार किस तरह की क्वालिटी ट्रीटमेंट जा रही है बट कुछ लोग हैं जो ये चीजों को कर रहे हैं ना वो लोग भले ही दर ना आए वो ब्रिज करने जा मिलेंगे बट वो हजारों लोगों को ना एक दुविधा वाले सिचुएशन में डलवाएंगे इस तरह की हॉस्पिटल में देखिए इसमें क्या रहता है ना गवर्नमेंट की रेट्स पे काम करना रहता है वो बहुत ही कम रहते हैं जैसे मैं एग्जाम्पल बता दो अगर हार्निया की सर्जरी आप प्राइवेट में एक लाख रुपये खर्चा करते हैं गवर्नमेंट हमें सात हजार रुपये देती है आठ हजार रुपये देती है इस रेट में डॉक्टर जमा करना स्टाफ जमा करना उनको ट्रीटमेंट देना उसके लिए डॉक्टर लोगों को मोटिवेट किया जाता है कि भाई ये एक ऐसा काम है एक भगवान की जैसा काम है और उससे बहुत गरीब लोगों को फायदा मिलेगा स्टाफ को भी ऐसे मोटिवेट किया जाता है कि आप बहुत ज्यादा काम कर रहे हो ठीक है माना जा रहे हैं बट बहुत सारे गरीब लोग जिन्होंने कभी नहीं सोचा उनको फ्री में सर्जरी होगा वो हो रहा है तो ऐसा माहौल बना के हम सबको काम करने को लगाते हैं उस माहौल में जब इस तरह का सिचुएशन बनता है कि भाई हॉस्पिटल ने पकड़ नहीं दिया बोल कि ने कर लिया। के को जेल में डाल दो देखो पर्सनली टारगेट संजीत पॉल को जेल में डालो इस तरह की इनपुट कौन दे रहा है ये संजीत को टारगेट ना तो पता है कि हॉस्पिटल बंद हो जाएगा मतलब फ्री सर्विसेज बंद हो जाएगी ये जो लॉबी है वो सक्सेस आप लोगों को पता होगा जो कोशिश कर रहा है आपने आरोप किया है इसलिए आपको डॉक्टर महत्वाची बाब ही आहे की सन्मानिय खासदार श्रीकांत शिंदे असोत किंवा सन्मान मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे असोत यांची जवळीक असलेले डॉक्टर पॉल यांना धमक्या दिले जातात त्यांच्या कर्मचाऱ्यांना दबावता वापर केला जातो मग त्यांनी तक्रार का केली नाहीये हा एक वेगळा प्रश्न निर्माण होतो तर कोण आहे अशी आहेत की तो हॉस्पिटल ते हॉस्पिटल न चालू देण्यासाठी वेगवेगळा पायंडा आखत आहेत याची देखील आता माहिती जनतेपर्यंत पोहोचणे अत्यंत गरजेचं आहे त्यांनी पोलिसांमध्ये तक्रार केलेली आहे का हा देखील एक वेगळा प्रश्न आहे डॉक्टर पॉल यांनी आता पुढील अजून एक एखादी पत्रकार परिषद घेऊन सांगावी की कशा प्रकारे हा जो घटनाक्रम आहे कोण कोण तुम्हाला धमकी देत आहेत याची देखील माहिती जनमान जनसामान्यापर्यंत पोहोचणे अत्यंत गरजेचं आहे